फुटबॉल लेके जाऊंगा। कल फुटबॉल लेके जाओगी? अच्छा, तो ये टैंक इसको चलाया है कभी? टैंक को चलाया है। अच्छा, तो ये चलाया करो, कभी गली मोहल्ले में फड्डा हो जाए तो क्या करोगे? उनको मारूंगी। अच्छा, मारना तो बुरी बात है। वो मारेंगे तो उसको भी मारूंगी। प्यार से रहते हैं। ये गाड़ी विशाल होगी आपकी। ये पिस्टल आगे करो। पिस्टल कौन सा रखा हुआ है? टीटी पिस्टल है, क्या कहते हैं इसको? मिनी पिस्टल। मिनी पिस्टल आगे करो, दिखाओ अंकल को। ये मुंह से ठा ठा करते हो, चलता भी है। इसमें पानी डाल के मारता हूँ। वाटर गन है ये? कभी वाटर फाइटिंग की है? नहीं की है। रेहान मार लोगों के साथ, अमन लोगों के साथ किया करो। भी बोतल है। ये भी वाटर गन है? अच्छा, तो ये किधर बारिश में वो वाटर करते हो, फाइट करते हो, या कि वैसे ही बाथरूमों में घुस जाते हो? बारिश में करता हूँ। अच्छा, अच्छी बात है। आपको